देखो दोस्तों, ये जादूगर इस पूरी तलवार को अपने मुंह के अंदर कैसे ले जा रहा है। और हाँ, ऐसे खतरनाक कारनामे सिर्फ जादूगर ही कर सकते हैं, नॉर्मल इंसान नहीं कर सकता। अब ये जादूगर मुंह में घुसी हुई तलवार को निकालने के लिए इस लड़के को बोलता है, तो इस जादूगर के साथ ही इतनी भयंकर अनहोनी होती है जिसे देखकर तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। परंतु उससे पहले आज अगर महादेव जी को देखकर अनदेखा किया तो बुरा समय आ जाएगा। बस एक बार हर हर महादेव लिखे और वीडियो को एक लाइक और फॉलो करें, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। और दोस्तों, अंत में ये जादूगर इस तलवार को अपने मुंह से निकाल देता है।